आज है वृक्षारोपण दिवस और हम सब मिलकर लगाने वाले हैं ये पौधे इंक्लूडिंग लालू। और हमारा सबसे पहला टास्क था कि हमारे पौधों के लिए सबसे अच्छी जगह ढूंढना। मेरी कहाँ गए थे तुम? तुम्हें दिख तो नहीं रहे थे, तुम्हें क्यों खाने? तो फिनिश माय, आई विल गो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला काम था गड्ढा खोदना और हमने ये शुरू कर दिया था और फिर ये हुआ। We will be neighbors. मैं जस्ट यहाँ ये यहीं पर नहीं, this is my place. नहीं, it is my. और ये है मेरी बड़ी सिस्टर। और फिर हम सब ने अपने अपने पौधे लगाए और आखिरी में पानी डाला और जाली लगाई और ये सब करते समय हमें रात तक हो गई थी।